आजकल स्मोक और ये खुशक सर्दी और ये धुंध वगैरह की वजह से खुशक खांसी, गले के अमराज और सांस की तंगी के अमराज बहुत ज़्यादा देखने में आ रहा है। तो इसके लिए हम आपको एक बेहतरीन होम रेमेडी बताएंगे। आपने करना क्या है कि आपने अदरक का पीस लेना है, उसका अच्छी तरह पेस्ट बना के तो उसका रस निकालना है कपड़े से निचोड़ के। तो 1 चम्मच अगर रस हो अदरक का, तो इसमें 3 चम्मच आपने शहद मिला के अपने पास रख लेना है। आधी चम्मच सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। इसके इस्तेमाल से आपका गला ठीक होगा, आपकी खांसी चाहे वो खुश्क हो वो ठीक होगी, या बलगम वाली हो वो भी ठीक होगी, और आपके सांस का जो मसला उसकी वजह से हो रहा है वो भी ठीक होगा। वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।